सो ये गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ये है डे 11 ऑफ 100 डेज चैलेंज। सो आज की जो वीडियो है मैं आपको IRVM के बारे में दिखाने वाला हूँ। इसका नाइट में कैसे यूज़ होगा मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो, ये जो भी गाड़ी आ रहा है ये पूरा रोशनी हमारे ऊपर आ रहा है, लेकिन जब भी मैं इसको नाइट मोड में करता हूँ तो देख सकते हो नीचे जो आ रहा है इसमें इफेक्ट नहीं आएगा। हालांकि अगर मैं इसको ऊपर डालूंगा तो जैसे कि आप देख सकते हैं कितना फोकस आ रहा है, नीचे करेंगे तो फोकस डाउन हो रहा है। ये IRVM का नाइट में यूज़ होगा।